दोस्तों, आज के वीडियो में हम जानेंगे कि हम अपने कफ को बाहर कैसे निकाल सकते हैं। खांसी, जुकाम और कफ के लिए आज का वीडियो है। तो जैसे कि आजकल ये वायरल चल रहा है, हमें फीवर आता है तो हम इसको ठीक करने के लिए पैरासीटामोल या कोई भी दवा का जो प्रयोग करते हैं, तो ये हमें हमारा जो कफ है वो सुखा देता है और जकड़ देता है। तो इस कफ को हम ढीला करके कैसे बाहर निकालेंगे, ये आज हम इस वीडियो में जानेंगे। क्योंकि जो कफ है वो हमारे लंग्स को हानि पहुंचाने लगता है। जब ये कफ जो है लंग्स में पहुंच जाता है तो ये बहुत ज्यादा हानि पहुंचाता है और हमारे अंदर लंग्स में ऑक्सीजन की कमी भी होने लगती है, तो हमें सांस लेने में प्रॉब्लम होने लगती है, जिसके कारण की बहुत सारी प्रॉब्लम शुरू हो जाती हैं। तो इसलिए हमको हमारे कफ को कैसे बाहर निकालना है, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं आशा आपके अपने यूट्यूब चैनल योग मंत्रा पे आप सभी का स्वागत है। यदि आप नए हैं हमारे वीडियो पे, आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें, जिससे कि नेक्स्ट वीडियो आप तक पहुंच सके। तो आइए हम जानते हैं वो कौन से 5 उपाय करने हैं जिससे कि हम अपने लंग्स में जमे हुए कफ को बाहर निकाल सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले तो हमें प्राणायाम करना होगा। प्राणायाम हमारे हार्ट के लिए, लंग्स के लिए बहुत ज्यादा ही फायदेमंद होता है। तो सबसे पहले हम करते हैं और हमारे शरीर के अंदर ऑक्सीजन लेवल को भी बढ़ाता है। तो सबसे पहले हम करते हैं भ्रामरी प्राणायाम, नहीं, सबसे पहले करते हैं भस्त्रिका प्राणायाम। भस्त्रिका के लिए हम इसी व्यवस्था में बैठ जाएंगे और सांस को लेंगे और छोड़ेंगे, इनहेल करेंगे और एक्सहेल करेंगे। हमने सांस को अंदर भरा, इस तरह में सांस को लेना है और छोड़ना है। हमें बहुत ज्यादा जल्दी जल्दी नहीं लेना है, जैसे कि भस्त्रिका प्राणायाम में कुछ लोग बताते हैं कि अंदर सांस को ऐसे हमें नहीं करना है, क्योंकि ये जो है इस समय हमें हानि पहुंचा सकता है। ऐसा हमें कोई भी कार्य नहीं करना है जो कि हमको हानि पहुंचाए। हमें धीरे धीरे सांस को लेना है और धीरे धीरे ही हमें सांस को छोड़ना है। तो इस तरह हम करेंगे भस्त्रिका प्राणायाम। फिर हमें करना है भ्रामरी प्राणायाम। भ्रामरी प्राणायाम जो हम करेंगे, जो हम अपने जो ये ऑर्गन्स होते हैं, जितने भी बाहरी तत्व होते हैं, आँख, कान, नाक, इन सब को बंद कर लेते हैं, तो हमारे अंदर जो वाइब्रेट होता है, तो जो वो वाइब्रेट होता है वो हमारे दिमाग को बहुत ज्यादा शांति पहुंचाता है, रिलैक्स पहुंचाता है, हमारा मन शांत होता है। और उस अवस्था में हम मेडिटेशन में भी जा सकते हैं, क्योंकि मेडिटेशन करने के लिए यदि हम डायरेक्ट मेडिटेशन करते हैं तो हो सकता है कि हमारा मन अच्छे से उसमें नहीं लगेगा। लेकिन अगर हम भ्रामरी प्राणायाम करने के बाद अगर मेडिटेशन करते हैं तो हम बड़े आराम से कर सकते हैं, क्योंकि हमारा मन शांत हो जाता है, हमारी सांसें जो है वो भी नॉर्मल हो जाती हैं। तो आइए हम देखते हैं भ्रामरी प्राणायाम कैसे करते हैं। हम अपने थंब को, अपने कान बंद करेंगे, जो ये कान का ये हिस्सा होता है जो उठा हुआ, इसको हम सिर्फ हल्के हल्के से फोर्स करेंगे। हमें ज्यादा कस के नहीं दबाना है, ना ही अंगूठे को अपने कान के अंदर घुसेड़ना है, क्योंकि फिर बहुत से लोग बोलते हैं हमारा कान दर्द होने लगता है। तो ऐसा नहीं करना है, हमें बहुत लाइटली दबाना है। और अपनी इस फिंगर को, जो कि जिसे तर्जनी उंगली बोलते हैं, अपनी आंख पे रखेंगे। मिडिल फिंगर को हम अपनी नोज पे रखेंगे और इसको अपने अपर लिप पे, और छोटी उंगली को अपने लोअर लिप पे, ऐसे हम रख के सांस, गहरी सांस भरेंगे और ध्वनि वाइब्रेट करते हुए हम सांस को बाहर छोड़ेंगे। उस वाइब्रेट में हमें ना शब्द का कुछ मतलब वो करना है उच्चारण, वो आवाज उच्चारण में नहीं आएगी, लेकिन जो वाइब्रेट होगा वो ना करते हुए होगा। तो आइए हम करते हैं।
आपस में रगड़ेंगे अपनी आंखों पे रखेंगे। आप इसको कम से कम 10 बार तो करें। जब आप 10 बार इसको करेंगे तो आपका मन बहुत ज्यादा शांत हो जाएगा, आपको रिलैक्स महसूस होगा, आपकी सांसें भी नियंत्रण में हो जाएंगी और आप इसी अवस्था में आप ऐसे करके, हमें तो आपको बोल के बताना पड़ रहा है, लेकिन आप इसी अवस्था में शांत होकर मेडिटेशन में भी जा सकते हैं। 15 मिनट 10 मिनट आप जितना चाहें उतनी देर ऐसे रुक सकते हैं। आपको बहुत ज्यादा रिलैक्स मिलेगा, तनाव से भी मुक्ति मिलेगी और जो वाइब्रेट होता है तो जो हमारे लंग्स में चेस्ट में जो कफ जमा होता है वो भी वाइब्रेट द्वारा ढीला होता है। तो इसलिए ये जो है हमारे कफ के लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद है, बहुत ज्यादा लाभ मिलेगा। तो ये तो हुआ एक प्राणायाम हमें करना है। नंबर 2, आप देखते होंगे कि हम इस समय में जो मौसम चल रहा है, सूखा मौसम है, हमारी नाक जो है बहुत ज्यादा सूख जाती है और दर्द भी होती है। तो नाक के लिए हमें क्या करना होगा कि सरसों का तेल, एक बूंद अपनी नाक में सरसों का तेल डालना होगा। ये आप ड्राप से भी डाल सकते हैं, आपके पास ड्राप नहीं है तो आप चम्मच से भी एक बूंद चुआ सकते हैं, या रुई को मोड़ के उससे भी आप एक बूंद सरसों का तेल नाक में डाल सकते हैं। और यदि सरसों का तेल आप नहीं डालना चाहते हैं, क्योंकि सरसों के तेल में बहुत ज्यादा झाग भी होता है, कोई सरसों के तेल होते हैं जो आजकल मार्केट में आ रहे हैं उनमें झाग बहुत ज्यादा होता है तो लोगों को पसंद नहीं आता है, तो इसलिए हम शुद्ध गाय का घी भी अपनी नाक में डाल सकते हैं। जब वो शुद्ध नाक में गाय का घी डालेंगे, हमारी नाक जो है सॉफ्ट होगी, वो सूखेगी नहीं और दर्द भी नहीं होगी, जाम भी नहीं होगी, खुलेगी, हमारी नाक साफ भी होगी और जुकाम में भी आराम मिलेगा। तो इसलिए इसको हम कभी भी डाल सकते हैं, ऐसा नहीं कि ये कोरोना का समय चल रहा है इसलिए हमें नाक में घी डालना है, ये तो हमेशा आप डाल सकते हैं, हमेशा आपको फायदा करेगा। तो हम नाक में घी डालेंगे। और नंबर 3 है कि हमने ये नाक के लिए किया, अब हमें अपने गले के लिए करना है। गले के लिए हमें क्या करना है कि पानी को गर्म कर लेना है। हम 1 गिलास पानी गर्म कर लेंगे, बहुत ज्यादा गर्म भी नहीं करेंगे और बहुत ये भी नहीं, बिल्कुल ही हल्का सा कर लिया गुनगुना है, बीच का हमें करना है गर्म। और उसमें हम सेंधा नमक, थोड़ा सा सेंधा नमक डालेंगे। सेंधा नमक जो वो वाला नमक डालते हैं जो नॉर्मल हम घर पे यूज करते हैं, सफेद नमक, वो जो है हमारे गले में खराश ज्यादा पैदा कर देता है, इसलिए हमें सेंधा नमक डालना होगा। और जब सेंधा नमक डाल के हम उसकी गरारे करेंगे तो हमारा गला भी साफ होगा और हमें खांसी में बहुत ज्यादा आराम मिलेगा और कफ ढीला होगा। फिर इसके बाद हमें चौथे नंबर पे करना है, स्टीम लेना है। पहले तो हमने नाक के लिए किया, फिर हमने गले के लिए किया, अब जो हम स्टीम लेंगे वो नाक, गले, चेस्ट, लंग्स सब के लिए होगा, क्योंकि ये हमारे पूरा यहाँ से यहाँ तक की जो ये नली होती है, कफ नली, वो उसको पूरा साफ कर देगा और ऑक्सीजन अच्छे से हमारे अंदर प्रवेश कर सकेगी। तो इसलिए हमें क्या करना होगा, सबसे पहले अगर आपके पास स्टीमर है तो अच्छी बात है, यदि स्टीमर नहीं है तो आप किसी भी भगोने में पानी गर्म कर लें और पानी गर्म करने के बाद उसमें आप थोड़ी सी अजवाइन और थोड़े से, इस समय पुदीने भी बहुत मिल रहा है, होगा मार्केट में मिल रहा है, तो पुदीने के पत्ते उसमें डाल दें और थोड़ा सा कपूर उसमें डाल दें, हो सके तो 2 लौंग भी उसमें डाल दें। और इसको हम ऐसे कपड़ा या टॉवेल कोई भी ढक के और उससे स्टीम ले सकते हैं। वो जब हमारी सांस द्वारा नाक से अंदर पूरा फेफड़े तक जाएगी तो हमें बहुत ज्यादा रिलैक्स मिलेगा, हमारी ये नली जो बहुत ज्यादा साफ होगी। जिन लोगों को जुकाम के कारण सर दर्द भी होने लगता है तो सर में दर्द में भी बहुत ज्यादा आराम मिलेगा, तो इसलिए हमें स्टीम लेना बहुत जरूरी है। तो यदि हम ये सब नहीं कर सकते हैं तो मार्केट में कार्बोल प्लस नाम से टैबलेट आती है। देखिए आज हम आपको दिखाते हैं कि ये कार्बोल प्लस, ये कार्बोल प्लस, इसमें नाम नहीं आपको दिखेगा कार्बोल प्लस, लेकिन ये कार्बोल प्लस, ये देखिए हल्के ग्रीन कलर की
ये ग्रीन कलर का कैप्सूल टाइप का होता है, जैसे वो आंख में डालने वाला गल्ला होता है उसी तरह का ये होता है। और इसको हम ऐसे निकाल लें। देखिए ये देखिए, इसको जो है हम निकाल के थोड़ा सा ऊपर से कैंची से काट के और उसी गर्म पानी में इसे ऐसे डाल लेंगे और फिर हम इसकी जो है भाप लेंगे। तो जब इसकी स्टीम लेंगे हम तो वो पूरा मेरा जो जितना भी जकड़ा हुआ होगा साफ कर देगा और कफ को ढीला करके बाहर निकालने में मदद करेगा। तो ये स्टीम लेना बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट है। तो ये तो हो गया स्टीम। और हम पांचवा ये जानेंगे कि अपने भोजन में हमको विटामिन सी जरूर लेना होगा। आप किसी भी फॉर्म में लीजिए विटामिन सी, लेकिन विटामिन सी लेना बहुत ज्यादा जरूरी है क्योंकि ये जुकाम खांसी के लिए बहुत ज्यादा जरूरी होता है। विटामिन सी को आप नींबू के रूप में भी ले सकते हैं, संतरे के रूप में, आंवले के रूप में। इस समय संतरा तो नहीं, लेकिन आंवला वगैरह बहुत ज्यादा मिल सकता है आपको। आंवला का मुरब्बा खा सकते हैं, कैंडी खा सकते हैं, आंवले का जूस पी सकते हैं। किसी भी अवस्था में आप जो है विटामिन सी ले सकते हैं। जितने भी खट्टे फल होते हैं उनमें विटामिन सी होता है। आप डायरेक्ट नींबू को पानी में डाल के जरूरी नहीं ये पिए। हो सकता है कि आपको गले में खराश कर दे, आपको गले में प्रॉब्लम हो, खांसी जुकाम है, तो बहुत से लोग नींबू इस डर से भी नहीं खाते हैं। तो आप उसको खाने में यूज कर सकते हैं। जैसे कि आपने कोई भी सब्जी बनाई तो उसमें नींबू थोड़ा सा बाद में डाल दिया, या दाल में नींबू डाल दिया, इस तरह भी यूज कर सकते हैं। या तो फिर आप आंवला का मुरब्बा वगैरह भी खा सकते हैं। यदि लेकिन डायबिटीज है आपको तो फिर मुरब्बा आप मीठा नहीं खा सकते हैं। तो इसलिए आप किसी भी फॉर्म में आप विटामिन सी को अपने भोजन में जरूर शामिल करें। तो ये यदि 5 ये उपाय आप करते रहेंगे तो आपको खांसी जुकाम जो बलगम आपके लिए जमा हुआ है इसको ठीक होने में मदद मिलेगी। तो आप ये सारे उपाय करते रहें, घर में रहें, खुश रहें, पॉजिटिव रहें, स्वस्थ रहें और निरोग रहें। धन्यवाद।